हेलो दोस्तों। सबसे पहले तो आप सभी को बुद्ध पूर्णिमा की बधाई और शुभकामनाएं। दोस्तों, आज का दिन बुद्ध के जन्म लेने का दिन है। आज का दिन बुद्ध के ज्ञान पाने का दिन है और आज ही का दिन बुद्ध के परलोक चले जाने का भी दिन है। शायद महात्मा बुद्ध ही इकलौते महापुरुष हुए जिनका जन्म और मरण दोनों एक ही दिन हुआ और उसी दिन उनको ज्ञान की प्राप्ति भी हुई। तो आज बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर मैं आप लोगों के समक्ष एक अपनी कविता लेकर प्रस्तुत हूँ, जो कि उनके पुत्र राहुल को केंद्र में रखकर लिखी गई है। मैं कविता की तरफ बढ़ूँ इससे पहले मैं चाहता हूँ कि आपके सामने एक छोटी सी भूमिका रखी जाए। तो हम सब जानते हैं कि बुद्ध का जीवन कैसा रहा, उनका चरित्र कैसा रहा, उनके उपदेश, उनका त्याग, उनका वैराग्य, हम सभी चीज़ों से भली बात अवगत हैं। बुद्ध के त्याग को तो हम सब याद करते हैं, लेकिन जो त्याग उनकी पत्नी और उनके पुत्र ने किया उसे भी हमें भूलना नहीं चाहिए। महात्मा बुद्ध ने जब घर छोड़ा तो उनका पुत्र अबोध था, जिसे उसके पिता का प्यार नहीं मिला। अधूरे प्यार के साथ उसको अपना बचपन गुजारना पड़ा। अक्सर महापुरुषों के साथ ऐसा होता है। अभी हम लोग हाल ही में रामायण देख रहे थे, उसमें भी हमने देखा कि प्रभु श्री राम के पुत्र लव और कुश कैसे माता के साथ अपना बचपन गुजारा उन्होंने। अधूरा प्यार मिला। जब माता का प्यार मिला तब पिता नहीं थे, और जब पिता का प्यार पाने का अवसर मिला तो उनकी माता धरती में समा गई। तो वापस राहुल पर आते हैं। जब गौतम बुद्ध वापस आए तो राहुल 9 वर्ष का हो चुका था। तब राहुल ने उनसे क्या प्रश्न किया होगा, उसी को कविता के रूप में मैंने लिखा है। सुनिएगा कि सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। मध्य रात्रि जब सब सोए, एक आहट से मैं जागा था। मध्य रात्रि जब सब सोए, एक आहट से मैं जागा था। धन्य हो गई दुनिया उस दिन, बस मैं ही एक अभागा था। मध्य रात्रि जब सब सोए, एक आहट से मैं जागा था। धन्य हो गई दुनिया उस दिन, बस मैं ही एक अभागा था। सबल नहीं थे हाथ मेरे तब, पकड़ तुम्हारी उंगली रोकें। सबल नहीं थे हाथ मेरे तब, पकड़ तुम्हारी उंगली रोकें। वाणी भी इतनी प्रबल नहीं कि जो तुमको पीछे से टोके। सबल नहीं थे हाथ मेरे, पकड़ तुम्हारी उंगली रोकें। वाणी भी इतनी प्रबल नहीं जो पीछे से तुमको टोके। विमुख हुए माता से जिस दिन, नाता मुझसे भी तोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। बचपन के सब खेल खिलौने हे तात तनिक न भाते थे। बचपन के सब खेल खिलौने हे तात तनिक न भाते थे। इस वैभवशाली राजमहल के परकोटे बहुत सताते थे। बचपन के सब खेल खिलौने हे तात तनिक न भाते थे। इस वैभवशाली राजमहल के परकोटे बहुत सताते थे। सब कुछ पाकर भी खाली था मेरे मन का हर एक कोना। सब कुछ पाकर भी खाली था मेरे मन का हर एक कोना। सहन नहीं होता था मुझको डेहरी पर बैठी माँ का रोना। व्यर्थ ही विधि ने तेरे जीवन में, व्यर्थ ही विधि ने तेरे जीवन में अध्याय मेरा एक जोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। न बनते हम पैरों की बेड़ी जो खुलकर स्वयं बताते तो। न बनते हम पैरों की बेड़ी जो खुलकर स्वयं बताते तो। माथे पर रोली चंदन कर हम क्षत्रिय धर्म निभाते तो। न बनते हम पैरों की बेड़ी जो खुलकर स्वयं बताते तो। माथे पर रोली चंदन कर हम क्षत्रिय धर्म निभाते तो। पर शायद मोह के धागों ने ऐसा करने को मजबूर किया। मुझे समझ पथ का कंटक सबको ही खुद से दूर किया। पर शायद मोह के धागों ने ऐसा करने को मजबूर किया। मुझे समझ पथ का कंटक सबको ही खुद से दूर किया। मेरा मुख देख तथागत ने वलकल की तरफ मुख मोड़ दिया। सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया।
सारे जग को पुत्र बनाया, क्यों मुझे अकेला छोड़ दिया। आशा करता हूँ कि आप सबको ये कविता पसंद आई होगी। अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, लाइक करिए और इस कविता को आगे बढ़ाते रहिए। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।